إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. قرآن مجید فرقان حمید, اللہ تعالیٰ نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرما کے آپ کو اپنا آخری نبی اور رسول پسند فرمایا. آپ غور کیجئے, آج کی تاریخ میں کوئی بھی انسان کتنا ہی ولایت کے اعلیٰ درجے پر نہ پہنچ جائے, کتنا ہی نیک کیوں نہ ہو جائے, وہ اپنی نیکی, تقوی, طہارت, پاکیزگی, عبادت کی وجہ سے کیا نبی بن سکتا ہے؟ نہیں بن سکتا. نیک تو بہت ہوگا لیکن نبی نہیں بن سکتا. کیوں؟ نبی اپنی محنت سے کوئی نہیں بنا, جس کو اللہ نے چاہا بنا دیا. ایک ہوتا ہے بعد میں محنت کر کے بننا, آپ اور آپ کے بچے محنت کر کے دنیا کا ہر امتحان پاس کر سکتے ہیں, بلکہ خوب محنت کر کے آپ سکول, کالج, یونیورسٹی, علاقہ, محلہ اور پورا ضلع اور پورے صوبے کو بھی آپ سب سے زیادہ نمبر حاصل کر سکتے ہیں محنت کر کے. محنت کر کے, عبادت کر کے انسان نمازی بن سکتا ہے, اور ساری زندگی سچ بول کر انسان صدیقین کی صف میں شامل ہو سکتا ہے. خوب روزے رکھ کے صائمین, روزے داروں کی صف میں شامل ہو سکتا ہے. انسان سچا دل لے کر صدق نیت سے میدان جہاد میں جا کر دشمن سے ٹکرا کر اپنی جان کا نذرانہ دے کر شہید کے درجے پر پہنچ سکتا ہے, صالحین کے درجے پر پہنچ سکتا ہے, صدیقین کے درجے پر پہنچ سکتا ہے. لیکن کوئی ایسا پیمانہ اور معیار نہیں ہے, اور کوئی ایسا طریقہ نہیں ہے کہ انسان اتنی محنت کرے تو نبوت کے درجے پر پہنچ جائے. ایسا ہو سکتا؟ یعنی نبی بننا انسان کے اپنے بس کی بات نہیں ہے, یہ اللہ تعالیٰ نے جس کو چاہا چن لیا وہ بن گئے, یہ انسان کی اپنی کوئی محنت نہیں. ایسا کبھی نہیں ہوا تھا کہ کوئی نیک انسان ہو, عبادت کے اعلیٰ درجے پر ہو, اللہ تعالیٰ کو پسند آیا ہو, چل میں تجھے اپنا نبی بنا دیتا ہوں, ایسا کبھی نہیں ہوا. اللہ نے پہلے ہی چن کے رکھا تھا, یہ میرا پیغمبر ہے. جب وہ پیدا ہوئے تھے اس وقت بھی اللہ کے ہاں اس کو نبی لکھا ہوا تھا. جس طرح آج کے دور میں کوئی نبی نہیں ہو سکتا نا, اور سارے نبی کس نے چنے تھے؟ اللہ تعالیٰ نے. اسی طرح آج کے دور میں کوئی شخص محنت کر کے, عبادت کر کے, ریاضت کر کے, نمازیں پڑھ کے, روزے رکھ کے, سچ بول کے, یعنی ساری عبادت میں 100/100 نمبر بھی لے لے تو صحابی بن سکتا؟ نہیں بن سکتا. صحابی بھی وہ تھے جو اللہ کے چنے ہوئے تھے, آج کوئی صحابی بھی نہیں بن سکتا.
सब कुछ हो सकता है दुनिया में, विलायत के सबसे आला दर्जे पर जा सकता है, सिद्दीकीन शुहदा सालहीन नेकोकारों में शामिल हो सकता है, लेकिन जिस तरह नबी नहीं बन सकता इस तरह सहाबी भी नहीं बन। और अल्लाह ने जिस तरह नबी चुने थे ना, इसी तरह अल्लाह ताला ने पैगंबर अलैहिस्सलाम के सहाबी चुने थे। आप कहेंगे दलील क्या है करी साहब, दलील है इन्नल्लाह ताला नजरा कुलूबल इबाद, अल्लाह ताला ने इंसानियत को पैदा करने से पहले सारी इंसानियत, अरब भी अजम भी सफेद भी स्याह भी आला भी अदना भी, अरब और अजम के तमाम इंसानों के दिलों को चेक किया। किसने? अल्लाह ताला। सारी इंसानियत के जब दिलों को चेक कर लिया ना, जो सबसे अजीम सबसे साफ सबसे पाक सबसे शफाफ दिल था, अल्लाह ताला ने वो दिल पकड़ कर मैं मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल बना दिया, मुझे अता फरमाया। फिर अल्लाह ताला की नजर रहमत सारी इंसानियत के दिलों पर पड़ी। जो मेरे बाद सबसे नेक पाक साफ दिल थे ना, अल्लाह ने वो सारे दिलों को इकट्ठा करके मैं मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा दिया था। गोया के सहाबा, यह हदीस है मुसनद अहमद की मुस्तनद हदीस है, 100% सिक्के बंद पक्की रिवायत है। फरमाया अल्लाह ताला ने सारे वो नेक दिल चुन कर मेरे सहाबी बना दिया। जिस तरह अंबिया अल्लाह ताला का इंतखाब हैं, इसी तरह तमाम सहाबा भी अल्लाह का इंतखाब हैं। जो शख्स जैसा होता है वैसा वो इंतखाब करता है। अगर कोई शख्स किसी शराबी का इंतखाब करे, अगरचे ये इंतखाब करने वाला शराब नहीं भी पिएगा लेकिन ये शुमार उन्हीं में होगा कि ये शराबियों का साथी है। कोई चोर का इंतखाब करे, अगरचे ये चोरी नहीं कर रहा लेकिन इंतखाब की वजह से ये किन का साथी कहलाएगा? चोरों का साथी। इसी तरह कोई डाकू का इंतखाब करे तो किन का साथी? डाकुओं का। और अगर कोई नेक का, वली का, नमाजी का, नबी का, इंसानियत में सबसे आला का इंतखाब करे तो वो किन में होगा? उनमें होगा। हमारा ईमान और यकीन है आसमान का रब अपने नेक बंदों को पसंद करता है। अल्लाह जिनको पसंद करेगा वो चोर हो सकते नहीं, वो डाकू और जानी हो सकते नहीं, वो शराबी और बदमाश हो सकते नहीं। जिनको मेरे रब ने चुन लिया, अल्लाह की कसम वो रूए जमीन पे अंबिया के बाद सबसे ज्यादा नेक हस्तियां हैं, जिनको अल्लाह ताला ने चुनकर मैं मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी बना दिया। आप ये इरशाद फरमा, अब ये बात यकीन कर लो, सारी इंसानियत में अंबिया के बाद सबसे नेक कौन थे? पैगंबर अलैहिस्सलाम के सहाबा। इसलिए आपकी हदीस है खैरुन नासी करनी, लोगों इन सबसे बेहतरीन जमाना और वक्त किसका है? मैं पैगंबर अलैहिस्सलाम का, और मेरे बाद सुम्मल्लज़ीना यलूनहुम, फिर जो मेरे बाद हैं। दूसरे नंबर का जमाना किसका? सहाबा का। सुम्मल्लज़ीना यलूनहुम, फिर तीसरे नंबर का किसका? ताबेईन का। सुम्मल्लज़ीना यलूनहुम, फिर तीसरा नंबर किसका? तबा ताबेईन का। नबी अलैहिस्सलाम, सहाबा, ताबेईन, तबा ताबेईन, ये चार जमाने आपने फरमाया पूरी दुनिया के सबसे बेहतरीन जमाने। अल्लाह ताला ने सहाबा, तमाम सहाबा के हवाले से ये कुरान मजीद सूरत तौबा 11वां सिपारा, अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं वस्साबिकूनल अव्वलून, सबकत ले जाने वाले पहले कौन? मिनल मुहाजिरीन वल अंसार, जिन्होंने पहले माना है, मुहाजिरों ने अपने जिस्म पे जख्म सहे, कोयलों पे लिटाए गए, मारे गए, पीटे गए, लोहे की सलाखों से उनको दागा गया, जुल्म की इंतहा की गई, मुहाजिर
वल अंसार, और जिन्होंने सब कुछ मुसलमानों पे लुटा दिया, ये मुहाजिर अंसार सब कत्ले जाने वाले, वल्लज़ीन तबऊहुम बिएहसान, और जो बाद में इनके साथ मुसलमानों के इनके रास्ते पे चलने वाले, कोई फतह मक्का से पहले, कोई फतह मक्का के बाद, कोई सुलह हुदैबिया से पहले, कोई सुलह हुदैबिया के बाद, कोई पैगंबर अलैहिस्सलाम की आखिरी साल और कोई आखिरी महीने में, सारे वल्लज़ीन तबऊहुम बिएहसान, जो तमाम इनके नेकी के साथ पैरवी करने वाले, अल्लाह ताला इनको एक इनाम देना चाहता है। ऐ मेरे मालिक, इनाम क्या है? फरमाया रज़ियल्लाहु अन्हुम, अल्लाह ताला इन सब से राजी हो गया। अब ये राजिया फेल माजी है, जमाने हैं तीन, एक गुजर गया, एक मौजूद है, एक आइंदा। आज जुमा हो चुका, जिस कारी साहब ने, खतीब साहब ने पढ़ा दिया, अब उसके बारे में कोई शक नहीं, दरस हो रहा है। आसमान वाला जानता है हम पूरा कर सकेंगे या नहीं कर सकेंगे। आइंदा जुमा होगा, हमें यकीन है कि कारी साहब ही पढ़ाएंगे, लेकिन 100% पक्का हम बता सकते नहीं। मुस्तकबिल का पता नहीं, हाल भी दरमियान में रुक सकता है, जो चल रहा है, लेकिन जो हो गया उसके बारे में कोई शक नहीं। अल्लाह ताला ने लफ्ज ये बोले, रजी अल्लाह अन्हुम, अल्लाह ताला इनसे राजी हो गए। अब राजी होने का, बाद में नाराज होने का कोई इम्कान नहीं। रजी अल्लाह अन्हुम, अल्लाह ताला इनसे राजी हो चुके। ए खुदाया, सिर्फ आप ही राजी हुए? फरमाया नहीं, वराजू अनहु, वो तमाम सहाबा, शुरू से लेकर आखिर तक के सहाबा तमाम, मैं रब से भी राजी हो चुके। अल्लाह, जब दो तरफा रिजात हो गई, दो तरफा रजामंदी हो गई, अब इनको इनाम क्या मिलेगा? फरमाया वा अद्दालहुम, अल्लाह ने इनके लिए तैयार कर दी हुई है, होनी नहीं, हो चुकी है। खुदाया क्या? फरमाया जन्नातिन, जन्नतें, एक नहीं कई जन्नतें इनके लिए तैयार हो चुकी हैं। कैसी जन्नतें? तजरी तहतहल अनहार, जिसके नीचे नहरें जारी होंगी। अल्लाह, ये कितनी देर तक रहेंगे? खालिदीन फीहा अबदा, खालिदीन फीहा, हमेशा उसमें रहेंगे। मालिक, हमेशा का मतलब क्या है? फरमाया आबादा, हमेशा हमेशा, अल्लाह हमेशा। फरमाया हाँ, ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम, इसी का नाम सबसे बड़ी कामयाबी है। अल्लाह ताला तमाम सहाबा से राजी हो चुके। हम में से हर एक को अल्लाह से ये उम्मीद है कि अल्लाह ताला हमसे राजी हो चुका होगा, लेकिन कोई शख्स खड़ा होके कसम उठा के ये नहीं कह सकता कि मैं अल्लाह के ऊपर राजी और अल्लाह मेरे ऊपर राजी। हो सकता है अल्लाह मेरे ऊपर नाराज हो सकता है राजी हो, लेकिन सहाबा की रजा की गारंटी है, और कोई शख्स ये नहीं कह सकता कि मेरे लिए जन्नत तैयार हो चुकी है और मेरा जन्नती होना यकीनी है, लेकिन सहाबा के बारे में कसम उठा के भी बात कही जा सकती है कि तमाम सहाबा जन्नती हैं। फरमाया ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम, ये सबसे बड़ी कामयाबी है। ये सूरत तौबा की आयत नंबर क्या है? 100। इसमें भी एक नुक्ता है। आयत नंबर क्या है? 100। अल्लाह ताला ये समझाना चाहते हैं बंदे, आयत के तर्जमे पर गौर कर ले। जिस आयत में मैं अपने पैगंबर के सहाबा का मेरिट और उनका मुकाम तुम्हें बता रहा हूँ, अगर तुम्हें कोई शक शुबा भी हो जाए, अगर तुम्हें कोई माना मफहूम समझ नहीं भी आता, आयत के नंबर पे गौर कर ले। जितना नंबर आयत के हैं, उतने ही नंबर सहाबा के हैं, उनको भी मैंने 100/100 अता कर दिया हुआ है। अल्लाह ताला ने था 100/100 नंबर। अब तमाम सहाबा नबी अलैहिस्सलाम की जन्नती हैं, और उनके जन्नती होने का कुरान में तज़करा मौजूद है। अब उन सहाबा में से कुछ सहाबा शुरू वाले और कुछ सहाबा बाद वाले। आज हमारे मुआशरे में एक ग्रुप ऐसा है जो ये कहता है, हाँ करी साहब बात ठीक है तुम्हारी, हम मानते हैं तमाम सहाबा का अदब इत्राम करना चाहिए,
लेकिन एक दो के बारे में ना जरा बात मेरा दिल साफ नहीं होता, जरा बातें उलझन का शिकार होता हूँ, तो उसके हवाले से मैं तुम्हें चंद हदीसें सुनाना चाहता हूँ। सबसे पहले अबू दाऊद में, सुनन इब्ने माजा में, मुसनद अहमद में हदीस है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अहक्कु मा उक्रिम अलैहि रजुल इब्नतुहु औ उख्तुहु, रुवे जमीन पर मर्द जिस वजह से सबसे ज्यादा इज्जत एहतराम का हकदार है ना, वो उसकी बेटी या बहन है। जब किसी की बेटी या किसी की बहन किसी के निकाह में चली जाए, अब दूसरे आदमी पे फर्ज है कि सबसे ज्यादा दोस्तों से, यारों से, रिश्तेदारों से, अजीज व अकारिब से, महल्लेदारों से, हमसायों से, सारे इंसानों से बढ़कर सबसे ज्यादा जिसका एहतराम और इज्जत करे वो उसका वालिद, बीवी का वालिद या बीवी का भाई है, क्योंकि उसकी बेटी या उसकी बहन तुम्हारे निकाह में। यह हदीस है, कहां? सुनन अबू दाऊद, सुनन इब्ने माजा, मुसनद अहमद की यह हदीस है कि मर्द की इज्जत इस वजह से होती है कि उसकी बेटी या उसकी बहन जिसके निकाह में होती है उस पर इज्जत करना फर्ज है। अब सैयदुना अबू सुफियान रजी अल्लाह ताला अन्हु की बेटी और अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु की बहन किसके निकाह में थी? जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क्या नाम है? उम्मे हबीबा कुनियत है, रमला उनका नाम है, रमला उम्मे हबीबा रजी अल्लाह अन्हा पैगंबर अलैहिस्सलाम की बीवी, हम तमाम मुसलमान मोमिनों की माँ, अबू सुफियान रजी अल्लाह की बेटी और मुआविया रजी अल्लाह तआला की बहन है। अब पैगंबर अलैहिस्सलाम ने यह हदीस फरमाई के शख्स की इज्जत सबसे ज्यादा उसकी बेटी या बहन की वजह से है। आका जब ये हदीस सुना रहे हैं सहाबा को, बता रहे हैं सहाबा को, उनको ये समझा रहे हैं कि जिसकी बेटी या तुम्हारे निकाह में आ जाए, तुमने सबसे ज्यादा उसका एहतराम और इज्जत करनी है। तो क्या हमारे पैगंबर अलैहिस्सलाम खुद इस हदीस पर अमल नहीं करते होंगे? क्या आका दुनिया को हदीसें सुनाए और खुद अमल ना करे? मुमकिन है? नहीं मुमकिन है। सारे मौलवियों में, सारे उलमा में, सारे मुफ्तियों में कमी हो सकती है, गलतियां कुताहियां हो सकती हैं, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हदीस इरशाद फरमा देते थे, सबसे ज्यादा हदीस पर खुद अमल करने वाले कौन थे? पैगंबर अलैहिस्सलाम। जब अमीर मुआविया रजी की बहन आपके निकाह में है, आका भी उनका अदब और इहतराम करते होंगे। जब अबू सुफियान की बेटी पैगंबर अलैहिस्सलाम के निकाह में है, हमारा ईमान है आका भी उनको सुसर की हैसियत से देखकर उनका एहतराम करते होंगे, क्योंकि एक की बेटी और एक की बहन आका के निकाह में थी। दूसरी हदीस सुन लीजिएगा, सुनन जामे, सुनन तिर्मिजी और जामे तिर्मिजी में है, कुल्लु नसबिन व सहरिन तनकतियु इल्ला नसबी व सहरी, रोजे कयामत जब ये आम इंसानियत अपनी कब्रों से निकलेंगे, यौम यफिरुल मरउ मिन अखी व उम्मीही व अबी व साहिबतिही व बनी लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम यौम इदिन शअनु युग्नी, बाप उठेगा बेटे को देखकर चेहरा मोड़ लेगा, बेटा उठेगा बाप को देखकर मुंह मोड़ लेगा, माँ उठेगी बेटी को देखकर अपने चेहरे को बदल लेगी। आज तुम चाहते हो बाप के साथ कब्र बने, माँ के साथ कब्र बने, बेटे के साथ कब्र बने, रिश्तेदारों को जोड़ के रख दिया जाए। हाँ हाँ, तुम अपनी मोहब्बत का इजहार कर लो। जब ये कब्रों से निकलेंगे, ना बाप औलाद का बनेगा, ना औलाद बाप की बनेगी, ना माँ अपनी बेटी की बनेगी, ना बेटी अपनी माँ की बनेगी। लिकुल इम्रिइ मिनहुम यौमइदिन शअनु युग्नी, हर एक की कैफियत ये होगी कि उसको दूसरे की परवाह नहीं होगी, सब अपने अपने गम, अपने अपने दुख और अपने अपने तकलीफ के अंदर लगे हुए होंगे और दौड़ रहे होंगे। फरमाया जब मैदान महशर में पहुंचेंगे, हर नसब
नसब का माना खूनी रिश्ता, हर ससुराल शादी का रिश्ता। ये दोनों ही दुनिया में रिश्ते हैं, एक खून का रिश्ता जो अल्लाह की मर्जी से बनता है, एक शादी का रिश्ता जो अल्लाह की मर्जी और बंदे की मर्जी के साथ बनता है। बसा औकात खानदान से कोई ताल्लुक दूर का भी नहीं होता, रिश्ता हो जाता है, पूरा खानदान आपस में मिल जाता है, ये शादी का रिश्ता है। फरमाया रोजे कयामत नसब और शादी के सारे रिश्ते टूट के रह जाएंगे, कोई किसी की परवाह नहीं करेगा, इल्ला नसबी व सहरी। लेकिन याद रखना, जिसका ईमान के साथ मेरा खून का रिश्ता है और जिसका ईमान के साथ मेरा ससुराल का रिश्ता है, काबे के रब की कसम मैदाने महशर में पहुंचेंगे 50,000 साल में। जब वो मेरे पास पहुंच जाएंगे 50,000 साल में, उनको कोई घबराहट और तकलीफ ना आएगी, मेरा सिर्फ रिश्ता कायम रहेगा और बाकी सारी इंसानियत के रिश्ते टूट के रह जाए। ये कौन कह रहा है? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हाँ, ये बात अलग है कि वहां नजात, वहां दर्जे, वहां आला क्वालिटी की जन्नतें या नीची जन्नतें इंसान के अपने आमाल की बुनियाद पे फैसले होंगे, लेकिन फैसले से पहले 50,000 साल के दिन में जब हर एक नेक और बुरा परेशानी के आलम में, घबराहट के आलम में, बेचैनी के आलम में होगा, मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कुल्लु नसबिन व सहरिन, हर नसब हर ससुराली रिश्तेदारी सब खत्म, तन कतियु मुनकते हो जाएगी, इल्ला नसबी व सहरी, मेरा नसब नहीं टूटेगा, मेरे ससुराल का ताल्लुक नहीं टूटेगा। जब ससुराल का ताल्लुक नहीं टूटेगा, रोजे कयामत मैदान महशर में जहां मेरे हबीब की बीवी, हमारी माँ उम्मे हबीबा रजी अल्लाह अन्हा, मेरे पैगंबर अली सलाम के पास पहुंचेंगी तो अमन और सुकून और चैन से खड़ी होंगी। वहां पैगंबर अली सलाम के सुसर भी आएंगे, अबू सुफयान रजी अल्लाह अन्हु भी आराम और सुकून से खड़े होंगे, वहां आपके बरादरे निस्बती बरादर इल्ला अमीर मुआविया रजी अल्लाह अन्हु भी आएंगे और आका के साथ सुकून से खड़े हो जाएंगे और दुश्मन इनको देखकर जलते रहेंगे और उनके नसब टूटते रहे। मेरे पैगंबर अली सलाम ने ये इरशाद फरमाया। तीसरी हदीस सुनिए, सही मुस्लिम की रिवायत है, सही मुस्लिम की हदीस है। मेरे नबी अली सलातु वसलाम ने मक्का फतह किया, अबू सुफयान रजी अल्लाह तआला अन्हु पैगंबर अली सलाम के पास पहुंचे और आकर कहने लगे ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आका उम्र के लिहाज से उनसे छोटे थे ना, क्योंकि अबू सुफयान उम्र के लिहाज से बड़े थे, उनकी बेटी आका की बीवी थी और रिश्तेदारी भी थी, रिश्तेदारी में एक लिहाज से आपके चचा भी लगते थे अबू सुफयान रजी अल्लाह अन्हु। आकर कहने लगे या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलासुन आतिनी हिन्ना, आज मैं आपके सामने तीन सिफारिशें रखता हूँ, जरा कबूल कर लीजिएगा। आपने फरमाया फरमाओ। पहली सिफारिश ये है, इंदी अहसनुल अरबी व अजमलहु, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले जो हुआ सो हुआ, पहले जो गलती हुई सो हुई, मेरे पास अरब की सबसे खूबसूरत मेरी बेटी है। अब मेरे दिल की पहली तमन्ना ये है, काश वो आपकी बीवी बन जाए और मैं अबू सुफयान आपके साथ रिश्ते के अंदर और मजबूत हो जाऊं। अब आप गौर कीजिए कि क्या कोई शख्स अगर दिल से किसी को बुरा जाने तो अपनी बेटी उसको देने के लिए तैयार होगा? रिश्तेदार तुमने सबने किए हैं, कौन है जो अपनी बेटी का खुद रिश्ता किसी को पेश करे? बसा औकात किसी से बड़ा कुरब और ताल्लुक तो होता है लेकिन कहता है अगर वो मांग लेंगे तो दे दूंगा, लेकिन खुद में कहने की मेरे अंदर हिम्मत और जसारत नहीं है, अगर वो मांगेंगे तो दे दूंगा, तमन्ना तो मेरी भी है लेकिन मैं खुद जाके कहता अच्छा नहीं लगता। उस वक्त अबू सुफयान रजी का ईमानी लेवल कहाँ तक पहुंचा होगा जब खुद जाके कह रहे हैं इंदी अहसनुल अरबी व अजमलहु, मेरे पास अरब की सबसे ज्यादा खूबसूरत बेटी मेरी है, मैं ये चाहता हूं कि वो आपकी बीवी बने और मैं आपका ससुर बन जाऊं, आप ये मेरी सिफारिश कबूल फरमाएं। आपने फरमाया हो गया। दूसरी क्या है? कहने लगे मेरा बेटा मुआविया रजी अल्लाह अन्हु
कातिब है, कमाल दर्जे का पढ़ा लिखा, अच्छी कताबत करता है। मेरे दूसरी तमन्ना ये है, आसमान से जिब्रील उतरें, मेरे रब का कुरान आप पे नाजिल हो, आप उसको बुला कर कहें मुआविया आओ और आकर अपने रब का कुरान लिखो, कातिबे वही बन जाओ। आका ये सिफारिश है कि आप उसको कातिबे वही बना लें। फरमाया ठीक है, और बताओ। तीसरी, दिल को थाम के सुनिएगा। कहा ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रिश्ता भी हो गया, बेटे को कातिब भी रख दिया, अब मेरे बुढ़ापे को मत देखना। अगरचे मेरा जिस्म कमजोर हो रहा है, कमर मेरी झुक रही है, लेकिन मेरी आखिरी तमन्ना और आरजू ये है कि मैंने पहले इस्लाम के खिलाफ जंगें लड़ी हैं, बदर मेरी वजह से, उहद में मैं कमांडर बना, खंदक में मैंने सारे काफरों को जमा किया, सारी जिंदगी इस्लाम के खिलाफ लड़ता रहा, लेकिन आज इस्लाम और ईमान मेरे जिल्द जान में, मेरे रगो रेशे में, मेरे अंग अंग में, जोड़ जोड़ में, खून के एक एक कतरे में इस तरह पेवस्त हो चुका है। ए पैगंबर अलैहिस्सलाम, अब मेरी आखिरी तमन्ना ये है, मैं बुढ़ापे के आलम में आजा की कमजोरी के बावजूद घोड़े की पुश पे बैठूं, अपनी गर्दन के अंदर तलवार को लटकाऊं और सरहदों पे चला जाऊं, जिस तरह मुजाहिद आज इस्लाम की हिफाजत के लिए दुश्मन से लड़ रहे हैं, मैं उसी तरह मैदानों में उतर के दुश्मन के सामने लड़के इस्लाम की हकानियत को साबित करके अल्लाह के सामने अपने आप को सुरखुरू करना चाहता हूँ। आका मेरी आखिरी तमन्ना ये है कि मेरी सारी जिंदगी, अगली जिंदगी मैदान जिहाद में गुजर जाए, आप कबूल कर लीजिएगा, अगरचे मैं बूढ़ा हो चुका हूँ। फरमाया अबू सुफियान, तेरी ये बात भी हमें कबूल है। इसके बावजूद भी दुनिया कहती ईमान नहीं था, इस्लाम नहीं था, बहाना था। ऐसे लोगों के झूठ पे अल्लाह की लानत। अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु, हकीकत है इस्लाम से पहले इस्लाम के सबसे बड़े दुश्मन थे, लेकिन कुरान उठा कर तो देखो, 19वां सिपारा सूरत अल फुरकान आयत नंबर 70, आसमान के रब क्या कहते हैं, इल्ला मन ताबा व आमना व अमिला अमलन सालिहा फौलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यातिहिम हसनात, जिसने तौबा कर ली, ईमान ले आया, अमल नेक किए, उसके गुनाह थे, उसकी गलतियां थी, गुनाह के ढेर थे, बड़े बड़े अंबार थे, आसमान के रब कहते हैं फरिश्तों अब ये तोबा करके मुसलमान हुआ है, ये सारे पहाड़ देख रहे हो, खुदाया देख रहे हैं, कहा इनको मिटाना नहीं है, इनको मिटाना, अल्लाह तोबा कर लिए तो मिटाना नहीं है। फरमाया नहीं, पहाड़ इसी तरह रहेंगे, इतना वजन रहेगा, इतने बुलंद रहेंगे, इतने चौड़े रहेंगे, गुनाहों के पहाड़ थे, सिर्फ एक तब्दीली कर दो, फउलाइका युबद्दिलुल्लाहु सय्यातिहिम हसनात, इसकी तोबा और ईमान की वजह से इन पहाड़ों को खड़े खड़े गुनाहों से नेकियों में एक सेकंड में बदल के रख दिया। जितने बड़े गुनाहगार थे, जितने बड़े सियाकार थे, जितने बड़े अल्लाह के नाफरमान थे और गुनाहों के ढेर थे, अल्लाह की कसम उनके ईमान की वजह से वो सारे नेकियों में बदल गए। उनका एक अमल इतना अजीम था कि तुम सारी जिंदगी भी लगे रहो, उनकी नेकियों का मुकाबला नहीं कर सकोगे, नहीं कर सकोगे उनकी नेकियों का मुकाबला। अबू सुफियान रज़ी अल्लाह अन्हु ने जब ये सिफारिश की तो किसी को जरा ये सिफारिश पसंद ना आई तो जुबान से कहने लगे, हाँ अगर मीर मुआविया रज़ी की सिफारिश ना होती तो इनको कातबे वही नहीं रखना था, ये तो सिफारशी भर्ती हो गए, सिफारिश की और कबूल हो गई, वरना पैगंबर अली सलाम ने किसी को ओहदा नहीं देना था, ये आपकी मेहरबानी थी कि आप किसी की सिफारिश को रद्द नहीं करते थे। अरे क्यों नहीं करते थे? जब मखजूमिया औरत ने चोरी की, आपने फरमाया हाथ काट दिया जाएगा, उन्होंने तलाश किया कौन है जो आका को सिफारिश करे, फिर किसने की थी,
उसामा बिन ज़ैद रजी अल्लाह उनके बारे में लोगों ने कहा, आका को हमने देखा अपने बेटों जैसा प्यार उसामा से करते हैं, अगर ये एक मर्तबा कह देगा पैगंबर अलैहिस्सलाम कभी इसकी सिफारिश का रद्द नहीं करेंगे, इनकार नहीं करेंगे। उसामा आए, आका एक मर्तबा इसको माफ कर दो। आपके चेहरे की रंगत बदल गई। या उसामा अतश्वा फी हद मिन हुदूदिल्लाह, अल्लाह की हदों के बारे में सिफारिश करता है। उसामा रजी अल्लाह ने सिफारिश की, आका ने कबूल नहीं की। इसका मतलब है जो फैसला आसमान के रब को पसंद होता वो सिफारिश कबूल होती, जो पसंद ना होता वो सिफारिश रद्द कर दी जाती। उठाओ सुनन नसाई की हदीस है, पैगंबर अली सलाम ने फरमाया था इस्फाउ तू जारू, तुम सिफारिश करो तुम्हें अजर मिलेगा। इस्फाउ तू जारू, तुम सिफारिश करो तुम्हें अजर मिलेगा। इस्फाउ तू जारू, तुम सिफारिश कर दिया करो तुम्हें अजर मिलेगा। वल यक्ज़िल्लाहु अला लिसान नबीजी माशा, तुम्हारी सिफारिश से अल्लाह के फैसले नहीं बदलेंगे, तुम्हारी सिफारिश होगी आगे आसमान का रब जो चाहेगा पैगंबर की जुबान से फैसला करवा देगा। मतलब ये हुआ अबू सुफयान रजी अल्लाह अन्हु ने पैगंबर अली सलाम से तीन सिफारिशें करके सवाब कमा लिया, फिर आसमान के रब को वो फैसला पसंद हुआ। ये फैसला अल्लाह का फैसला था, नबूवत की जुबान से हुआ। ऐ पैगंबर अली सलाम अबू सुफयान के ईमान की वजह से बेटी से निकाह करो, उम्मत की माँ बना दो, बेटे को कातिबे वही बनाओ, उम्मत के लिए अजीम बना दो और इनको मैदाने जिहाद में भेजकर इनके दराजात को बुलंद फरमा दो। ये सिफारिश अबू सुफयान की थी और फैसला किसका था? आसमान वाले रब का था। सुनाया किसने था? मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुनाया। क्या इस फैसले पे इतराज करते हो? इस फैसले को गलत समझते हो? ये जुबानें बोलते हैं। आका अली सलाम ने हया करते वक्त बस आप किसी की बात का इनकार नहीं करते थे, वरना तो नऊज़ुबिल्लाह वो इस लायक नहीं थे कि उनको ये मनाया जाए। बस आपने उनका दिल रखने के लिए बना दिया। अरे उस वक्त दिल क्यों नहीं रखा जब एक औरत ने आके कहा था इन्नी अहाबुला का नफ्सी, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मेरे साथ शादी कर ले, मैं अपने आप को हिबा करती हूँ। आका ने देखा तो चेहरा आपने नीचे कर लिया, उसने समझा कि आप मेरे साथ शादी ही नहीं करेंगे। फिर एक सहाबी ने कहा कि मेरी शादी कर दे, आपने फरमाया तेरे पास हक मेहर है, उसने कहा नहीं। उसने आपने फरमाया कुछ खाने पीने की कोई चीजें घर बार, उसने कहा नहीं। फरमाया कुछ देने के लिए, उसने कहा नहीं, सिर्फ एक चादर है। आपने फरमाया वो कैसे? आधी तू लेगा आधी उसको देगा, तेरा भी सतर नहीं उसके सिर पर भी नहीं आएगी। जाओ घर में जाकर एक अंगूठी तलाश करो लोहे की ले आओ। वो आकर कहने लगा ये भी है नहीं, सुनी थी इसके नहीं, सही बुखारी में। आपने फरमाया तेरे घर में अंगूठी भी नहीं है। फिर आपने फरमाया क्या कुरान याद है? जब ये जुमला बोला कहने लगा माया सूरत कदा व कदा व कदा व कदा व कदा व कदा फुला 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 सारी सूरतें मुझे जबानी याद है। आपने फरमाया जाओ मैंने तेरी इसके साथ शादी कर दी है, 20 आयतें इसको कुरान की याद करवा देना, यही तेरा हक महर हो जाएगा। अब उस औरत ने अपने आप को नबी अली सलाम के लिए हिबा किया, आपने कबूल, गोया कि आप हर फैसला किसकी मर्जी से करते थे, जो सिफारिश करता आप हर सिफारिश कबूल, तो जो कबूल हो गई वो किसकी वजह से हुई? तो नबी अलैहिस्सलाम ने अमीर मुआविया रजन को कातिबे वही बनाया तो अल्लाह की मर्जी से, उम्मे हबीबा से शादी की तो अल्लाह की मर्जी से, अबू सुफयान रजी अल्लाह को मैदान जिहाद में भेजा तो किसकी मर्जी से? अल्लाह की मर्जी से। अब उसके ऊपर एतराज करने वाला दर हकीकत किस पर एतराज कर रहा है? अल्लाह पे एतराज कर। जब आपने उनको कातिबे वही बनाया, आज तुम्हें दुनिया के अंदर कोई वाकयतन नेक आदमी मिल जाए ना, तो फिर तुम ये कहते हो कि उस वली से जाके दुआ करवाओ, वो अल्लाह से मांगेगा तो अल्लाह ताला जरूर दे देंगे। उस अजमत, उस आदमी की अजमत के क्या कहने कि जिनके बारे में पैगंबर अली सलाम खुद दुआएं करें। आपने फिर अपने हाथ उठाए, अल्लाहुम्मा अल्लिम मुआविया अल किताबा वल हिसाबा वकहिल अजाबा, ए खुदाया
जब मैंने मुआविया को अपने कुरान का कातिब बना लिया, अपनी वही का कातिब बना लिया, अब तुझसे तीन दुआएं हैं। अल्लाहुम्मा अल्लिम मुआविया अल किताबा, ए अल्लाह मुआविया रज़ी को किताबत के अंदर और सिखा दे, तू इसका खुद उस्ताद बन जा और इसकी किताबत को बेहतर कर दे, ताकि ये कुरान लिखे तो बहुत खूबसूरत लिखे। वल हिसाबा, ए अल्लाह इसको सारी दुनिया के हिसाब किताब समझा दे। वाकिहिल आदाब, ए खुदाया मैं तुझसे दुआ करता हूँ आइंदा सारी जिंदगी में अगर मुआविया रज़ी अल्लाह से कोई गलती हो जाए तो तू वैसे ही मुआफ़ करके इसको अपने अजाबों से बचा के रख लेना। किसके लिए ये दुआ है? हम में से किसी के लिए नहीं, सिर्फ अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह के लिए। फिर हाथ उठे, फिर हाथ उठे, अल्लाहुम्मा जअल हो हादियन महदियन वहदे ही वहदे बही। अल्लाह सिर्फ मुआविया को हिदायत याफ्ता ना बना, इसको सरापाए हिदायत बना दे और इसको सारे को ऐसा हादी बना दे, ऐसा महदी बना दे कि ये पूरा खुद हिदायत वाला भी हो, ये चले तो दुनिया को हिदायत मिले, ये बोले तो दुनिया को हिदायत मिले, ये फैसला करे तो दुनिया को हिदायत मिले, ये इशारा करे तो दुनिया को हिदायत मिले। अल्लाह मेरे मुआविया रज़ी को ऐसा बना दे ये खुद भी हिदायत वाला हो और दुनिया को भी इसकी वजह से हिदायत मिलती रहे, इसको ऐसा बना दे। ये किसने दुआ की? पैगंबर अली सलातु वसलाम ने दुआ की। फिर मुआविया रजी अल्लाह अन्हो उन लोगों में शामिल हुए जिन पे आसमान का रब फखर करता है। मुआविया रजी अल्लाह कौन है जिन पर अल्लाह ताला फखर करते हैं, अल्लाह फखर करते हैं। साहब ये कहा है? ये हदीस में सही मुस्लिम में हदीस है, अल्लाह ताला मुआविया रजी अल्लाह पर फखर कहा है? सही मुस्लिम किताबुल अज़कार में ये हदीस है। पैगंबर अलैहि सलातु वसलाम के ये सहाबी मुआविया रजी अल्लाह कहते हैं, एक दिन असर की नमाज हुई, मैंने असर की नमाज पढ़ी, सहाबा ने पढ़ी, अक्सर सहाबा नमाज पढ़ के जिक्र करके चले गए। हम चंद सहाबा का एक ग्रोह, मुआविया रजी अल्लाह उनमें शामिल और चंद और सहाबा 10-15 सहाबा मस्जिद में बैठ गए। नहमदुल्लाह व नज़्कुरुहु अला मा हदाना लिल इस्लाम, हम बैठ के अल्लाह ताला की तरीफ, अल्लाह की हमद, अल्लाह की याद, अल्लाह के तज़किरे करने लगे। ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है तुम्हें, तूने हमें हिदायत दी, हमें इस्लाम दिया, ईमान दिया, मोहम्मद ज़ीशान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिए, अल्लाह तेरा शुक्र है। हम अल्लाह की याद में मसरूफ थे, अचानक पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम आए और बड़ी तेजी से आए। आप इतनी जल्दी से आए कि आपने अपने घर के अंदर अपने लिबास को सेट ना किया था, बल्कि आप चलते आ रहे थे और रास्ते के अंदर अपना तहबंद और अपने कपड़ों को सही कर रहे थे, यानी आप बड़ी जल्दी से उठकर आ गए और आकर कहने लगे, मा अजलसकुम, अरे तुम यहां क्यों बैठे हुए हो, क्यों बैठे हो? हमने कहा, जलसना नज़्कुरुल्लाह व नहमदुहु अला मा हदाना लिल इस्लाम व मन्ना बिका अलैना। ए पैगंबर अलैहि सलाम, हम यहाँ बैठ के अल्लाह के जिक्र और अल्लाह की याद में मसरूफ हैं, अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं। अल्लाह मा अजलसकुम इल्ला ज़ालिक, जरा कसम उठा के बताओ वाकईतन इसीलिए बैठे हो? अल्लाह मा अजलसना गैरु, हाँ अल्लाह की कसम ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम सब यहां बैठ के अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं। आपने फरमाया, मैंने जो तुमसे कसम उठवाई है ना, ये नहीं कि मुझे तुम पे यकीन नहीं था, बात ये है अभी तुम्हें इतना बड़ा इनाम मिलने वाला था, मैंने चाहा कि पहले पूरी तरह तहकीक कर लूं, फिर तुम्हें वो इनाम दूं या जो इसका हकदार है उनको दूं, तो मुझे यकीन आ गया कि तुम ही वो हो। तो जरा सुन लो, मैं अपने घर में लेटा हुआ था, कौन? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर में लेटे हुए थे। फरमाया, मैं आराम कर रहा था, आसमान से जिब्रील अलैहि सलाम उतरे थे और उन्होंने मुझे कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जरा जल्दी से उठिएगा, मस्जिद में जाइएगा, गौर फरमाइएगा, एक ग्रोह और सहाबा की एक जमात मस्जिद में बैठे बैठे मेरे रब ने मुझे कहा, जिब्रील जरा जल्दी से जमीन पे जाके अपने आका को फरमा, उनसे कहिएगा मस्जिद में जाए और जाके सहाबा के चेहरों को देखे, जो सहाबा
वहां बैठ के मैं रब का जिक्र कर रहे हैं। आज अल्लाह ने आसमान के फरिश्तों को जमा किया था और कहा फरिश्तों जरा जमीन की तरफ देख लो, जो गिरो इस मस्जिद में बैठ के मुझे याद कर रहा है, मैं रब उनके जरिए से तुम्हारे सामने फखर कर रहा हूं। अल्लाह इन्नल्लाह युबाही बिकुमुल मलाइका, अल्लाह तुम्हारे तज़किरे अरशे भरी पे करके फरिश्तों के सामने तुम्हारी वजह से फख्र कर रहा है। आज किसी को अपनी औलाद पे फख्र है, आज किसी को अपने माल पे फख्र है, आज किसी को अपने हुसन पे फख्र है, आज किसी को अपने ओहदे पे फख्र है, आज किसी को अपने खानदान पे फख्र है, आज किसी को अपने रिश्तेदारों पे फख्र है, आज किसी को अपने ईमान पे फख्र है। लेकिन कुर्बान जाओ ए मुआविया रजी अल्लाह अन्हु, ए सहाबा की जमात रजी अल्लाह अन्हु, तुम तो वो हो जिनके बारे में फखर करने वाले रब्बुल आलमीन है और जिनके सामने फखर किया जाता है वो फरिश्ते हैं, जो रब आज तुम्हारी जिंदगी में फरिश्तों के सामने तुम पे फखर कर रहा है। जब रोजे कियामत ये उसके पास जाएंगे अल्लाह उनको कैसा इनाम अता करेगा, क्या मुकाम अता करेगा। अरे जिस पर मेरे अल्लाह फखर करे, जो उनको बुरा कहे उसका मुकाबला सिर्फ उन सहाबा से नहीं बल्कि किसके साथ है, अल्लाह के साथ है। उसका मुकाबला अल्लाह ताला के साथ। आज तुम दुनिया में कहो ये कारी साहब, ये आलिम साहब, ये बेटा हमारा फखर है, दूसरा कहे ये तो फुला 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 बुरा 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 है, तो क्या आपकी उससे दुश्मनी शुरू नहीं हो जाएगी? अरे तुम्हें मेरी पसंद पसंद नहीं लगती? जिस जमात में मुआविया रजी अल्लाह तआला बैठ कर अल्लाह का जिक्र कर रहे थे, आका अली सलाम आके उनसे पूछते हैं जिन पे अल्लाह फखर कर रहे हैं उनके अंदर एक हस्ती का नाम अमीर मुआविया रजी अल्लाह अन्हु। सिर्फ अल्लाह ताला फखर नहीं कर रहे थे बल्कि ये तो सही मुस्लिम थी ना, इससे आगे बढ़िए, सही बुखारी को उठाइए, हदीस नंबर 2800, हदीस नंबर 2940 है, हदीस नंबर 2700 है, सही बुखारी को उठाइएगा। अमीरे मुआविया रजी अल्लाह अन्हो और इनके साथियों को देखकर तो मेरे आका भी मुस्कुरा रहे थे, मेरे आका मुस्कुरा रहे थे। हदीस है सही बुखारी में, उठाइए हदीस 2800 नंबर, 2940 नंबर, पैगंबर अली सलातु वसलाम की एक सहाबिया और रजाई आपके रिश्तेदार गालिबन आपकी खाला रिश्ते के अंदर उम्मे हराम बिनते मलहान रजी अल्लाह अन्हा, जोजा अबू दरदार रजी अल्लाह ताला अन्हो, नबी अली सलाम उनके घर में गए और उनके घर के अंदर जाकर पैगंबर अली सलातु वसलाम ने क्या देखा? आपने थकावट महसूस की, आप लेट गए, लेटे तो सो गए, सोए तो वही का नज़ूल हुआ। पैगंबरों का ख्वाब भी अल्लाह की वही होता है, इसलिए नबी अलैहिस्सलाम जब सो जाते सहाबा आपको उठाया नहीं करते थे, जिस तरह हम कहते उठ जाओ, सहाबा ऐसे नहीं कहते थे क्योंकि उनको पता नहीं होता था शायद कोई ख्वाब में वही का नुज़ूल हो रहा हो और आका को हम हिला दें और वही दरमियान में मुनकते, सहाबा ऐसे उठाया नहीं करते थे। वही है, आप अचानक उठे, चेहरे पे मुस्कुराहट, जिस तरह आप कोई ख्वाब देखें ना, अगर कोई घबराहट वाला डरोना है तो एकदम से उठें तो चेहरे पर और जिस्म पे पसीने और घबराहट के असरात होते हैं। खूबसूरत ख्वाब देखें तो बस औकात बच्चे भी और बड़े भी हकीकत में भी मुस्कुरा रहे होते हैं, पास बैठा देखता है कि ये कोई अच्छा ख्वाब देख रहा है। मेरे पैगंबर अलैहिस्सलाम उठे, सही बुखारी की हदीस है, आपके चेहरे पे मुस्कुराहट तबस्सुम फरमा रहे थे, उम्मे हराम जो आपकी रजाई रिश्तेदार थी आपके चेहरे की मुस्कुराहट को देखकर कहती हैं, ऐ पैगंबर अलैहिस्सलाम आपने ख्वाब में क्या देखा? आपने फरमाया उम्मे हराम मैंने क्या देखा, मैंने पहले बदर देखा था, मैंने उहद देखा था, मैंने खंदक देखा था, हमारे सहाबा मेरे मुजाहिद मैदान में उतरते थे तो असलहा
नहीं होता था, तादाद थोड़ी होती थी, असलिया कम होता था। तीर है तो तलवार नहीं, तलवार है तो कमान नहीं, कमान है तो ढाल नहीं, किसी के हाथ में छड़ी है और कोई खाली हाथ है। हमने जो जंगे लड़ी बड़ी मुश्किल से लड़ी, लेकिन मैंने अपने ख्वाब में देखा एक वक्त आएगा, मेरे रब ने मुझे दिखाया कल मुलूक अल असिर्रा, जिस तरह बादशाह अपने महल्लात में बड़ी बड़ी पलंगों पर, बड़े बड़े तख्तों पर, बड़े मालो दौलत से, बड़ी ठाठ बाट से बैठते हैं, एक वक्त आएगा मेरी उम्मत का एक जिहादी लश्कर बहरी बेड़ा बनाकर उस बहरी बेड़े के अंदर हर किस्म के हथियार, हर किस्म का असलहा, हर किस्म की दौलत, हर किस्म की नाज़ो नेमत और सारी सहूलियात के साथ मैदानों से निकलकर समंदरों में उतरकर जब पहला गजवा करेंगे, तमाम के तमाम जो उसमें शहीद हो जाए, जो गाजी बने, जो उसमें एक मर्तबा चले गए, ऐ उम्मे हराम मैंने अपनी आंखों से देखा, उनको दुनिया की नेमत तो मिली मिली है, अल्लाह ने उन सब के ऊपर जन्नत वाजब कर दी है। मैं अपनी उम्मत के जन्नती ग्रोह को देखकर मुस्कुरा पड़ा था। जब जन्नत की बात आई उम्मे हराम रजी अल्लाह ताला अन्हा, ऐ अल्लाह अपनी उस बंदी पे करोड़ों रहमतों का नुजूल फरमा, बुढ़ापे के बावजूद, औरत होने के बावजूद उसके दिल में ये तमन्ना और अंकड़ाई लेती है, आका अगर जन्नत के वजूब की बात है तो जरा सिफारिश कर दीजिए, जरा आसमान वाले से कह दे, अगरचे औरत हूँ, अगरचे बुढ़ापे की उम्र है, अगरचे मैदानों में जाने का मौका तो नहीं है, लेकिन जन्नत का नाम सुन के ये तमन्ना अंकड़ाई ले रही है, तड़प रहा है दिल, के आसमान वाले से कह देना कि अल्लाह उम्मे हराम को भी उस लश्कर में शामिल कर दे। आपने आसमान वाले की तरफ देख के फिर फरमाया अंत मिन होम, ऐ उम्मे हराम खुश हो जा, आसमान से वही के जरिए पता चल गया कि तू उनमें शामिल है और तेरे ऊपर भी जन्नत वाजब है। क्या खुशी होगी, क्या लम्हा होगा, क्या मौका होगा, उम्मे हराम के दिल की कैफियत क्या होगी जब सारी दुनिया के इंसानों से सच्ची जबान मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कह दिया उम्मे हराम तू उनमें शामिल है और जन्नत तेरे ऊपर वाजिब है। नबी अली सलाम ने ये इरशाद फरमाया, सही बुखारी में है, अबू बकर नबी अली सलाम इस दुनिया से चले गए, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु आए, 2.5 साल के बाद इस दुनिया से चले गए, उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु खिलाफत पे आए, 10 साल के बाद इस दुनिया से चले गए, उस्मान गनी रजी अल्लाह का दौरे हुकूमत आया, इस्लाम दुनिया के किनारों तक फैलने लगा, मेरे आका के बाद अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु, उमर रजी अल्लाह अन्हु 22 लाख मुरब्बा मील पे हुकूमत थी, उस्मान रजी अल्लाह अन्हु 44 लाख मुरब्बा मील के ऊपर हुकूमत फैल रही थी, दुश्मन मैदानों से जंगे हार चुके थे, मैदानों में पसपा हो चुके थे, जमीन पे उनके पांव उखड़ चुके थे, जमीन के अंदर वो सामने नहीं आ रहे थे, फिर रूमी गुंडे अपने असलिया की जोर पर, अपनी ताकत के जोर पर, अपने माल दौलत के जोर पर वो बहरी जहाजों पर बैठकर आते, कश्तियों में बैठ के आते, मुसलमानों के इलाकों को नुकसान पहुंचा के वो समंदरों और बहरी बेड़ों पर बैठकर समंदरों के रास्ते से अपने घरों में वापस चले जाते। शाम के इलाके से खत निकला, मदीने की सरजमीन पे पहुंचा, अमीरुल मोमिनीन के पास पहुंचा, उसमें लिखा था ए अमीरुल मोमिनीन उस्मान इब्ने अफान रजी अल्लाह अन्हो, आज अल्लाह ताला की तौफीक से मुसलमानों की जिहादी फौजों ने दुश्मनों को जमीन के ऊपर से धकेल दिया है और दुश्मन दुम दबाकर मैदानों से भाग उठे हैं, लेकिन रूमी गुंडे अपनी ताकत और असलिया के जोर से वो समंदरों के रास्ते से आकर मुसलमानों को तंग करते हैं, आप जरा इजाजत तो दीजिए हम वहां से निकलकर उनका मुकाबला करें। जवाब जाता है ऐ अमीर मुआविया रजी अल्लाह अन्हु, बात तो आपकी ठीक है लेकिन अभी हमारे पास उनके मुकाबले के वसाइल मौजूद नहीं है, अभी हमारे पास तैराकी करने वाले मुजाहिदों की फोर्स नहीं है, अभी हमारे पास वहां बहरी बेड़े नहीं है, अभी हमारे पास वहां का असलहा मौजूद नहीं है। इधर से फिर खत लिखा जाता है ए अमीरुल मोमिनीन
सिर्फ आपके इशारे और इजाजत की जरूरत है। तराक की फोर्स तैयार करना मेरा काम है, बहरी भेड़ों को तैयार करना मेरा काम है, असलिया को तैयार करना मेरा काम है, फौजों को तैयार करना मेरा काम है, सिर्फ आपकी इजाजत का मुंतजिर अमीर मुआविया रजी अल्लाह उन्हु है। इजाजत मिलती है काबे के रब की कसम, अभी एक साल नहीं गुजरा था, सारी दुनिया से मुसलमानों के मुजाहिद फौजियों को, तैरने वाले बहादुरों को जमा किया जा चुका था, बहरी बेड़े बना लिए गए थे, असलिया तैयार कर चुके थे, समंदर के अंदर मुसलमानों के बहरी बेड़े उतर चुके थे। ऐलान होता है पूरी मुसलमानों की रूए जमीन से मुसलमान मुजाहिदीन जमा होते हैं और ये ऐलान मदीने की सरजमीन में पहुंचता है। उम्मे हराम बुढ़ापे के आलम में एक मुनादी करने वाले की आवाज सुनती है, अपने खामन से कहती है आ गया वो वक़्त जिसका सालों से इंतजार था। आका की जुबान से मिलने वाली बशारत से मुझे 100% से बढ़कर यकीन था। उम्मे हराम रजी अल्लाह अन्हा बुढ़ापे के आलम में झुकी हुई कमर से लड़खड़ाती टांगों से मदीने से निकली, मक्का में पहुंची, मक्का से निकली शाम में पहुंची, शाम के अंदर से दमिश्क में पहुंची, दमिश्क के अंदर से अमीर मुआविया के सामने पहुंची। बूढ़ी औरत थी, मैं अभी मैदानी जिहाद में जाने के लिए आई हूँ, अम्मा तेरी तो उम्र ऐसी रही है, अम्मा मुझे पता है जिहाद के अंदर औरतें जाया करती हैं मरहम पट्टी के लिए, खाने बनाने के लिए, लेकिन वो तो जमीन होती है और औरतें समझदार और ताकतवर होती है। अम्मा तेरी तो बुढ़ापे की कैफियत है और मैदान जिहाद आज जमीन पे नहीं लगेगा, मैदान बरस का मैदान आज जमीन पे नहीं लगेगा, मुसलमान आज दुश्मनों के साथ मैदान में नहीं बल्कि समंदर में जाएंगे, अम्मा तू क्या करेगी। उसने कहा बेटा तेरी बातें सारी दुरुस्त हैं, जरा मुझसे एक हदीस तो सुन ले, जरा एक हदीस तो सुन ले, क्या वक्त होगा जब अम्मा उम्मे हराम अपनी जुबान से आका का लेटना, आका का सोना, आका का बेदार होना, पैगंबर के चेहरे की मुस्कुराहट का तज़करा और अपने उस वाक्य को सुना रही होगी। और मेरे साथ तो वादा मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है, ऐ अमीर मुआविया तू मुझे कैसे रोक सकता है। अमीर मुआविया रजी अल्लाह ने जाने की इजाजत दी, उठाओ सही बुखारी को, उम्मे हराम रजी अल्लाह अन्हा उनके साथ गई थी, मैदान जिहाद में पहुंची थी, दुश्मन से टकराए थे, दुश्मन से लड़े थे, जब मुसलमान फतह पाके वापस लौट रहे थे, उम्मे हराम रजी अल्लाह अन्हा अपने ऊंट से उतरने लगी, उनके पायदान में पांव अटक गया, जमीन पे गिरी, गर्दन का मनका टूटा, आसमान वाले की जन्नत की मेहमान बनी और आका की हदीस की मिस्ताक बन गई थी। पता है वो बहरी बेड़ा, वो बहरी लश्कर, सबसे पहले जिहादी काफला जिसको देखकर मेरे आका के चेहरे की मुस्कुराहट आई, जिनके ऊपर ज़बाने नबूवत से जन्नत के वाजिब होने के अल्फाज निकले, उस बहरी लश्कर का अमीर कौन था, सिपाहसालार कौन था, तैयार करने वाला कौन था, उनका कमांडर कौन था, उनको लेके जाने वाला कौन था, दुश्मन से टकराने वाला कौन था। अव्वल मारकिबल मुस्लिमून बहरा मा मुआविया, बुखारी के अल्फाज है, सबसे पहले उस लश्कर का सरदार और अमीर अमीर मुआविया रजी अल्लाह अन्हु गोया के वैसी शख्सियत है जिनको देखकर मेरे आका के चेहरे की मुस्कुराहट है, जिन पे जन्नत वाजब है, आज जिनके सीने उनके नाम से जलते हैं जलते रहेंगे, पीटते हैं पीटते रहेंगे, जिनके दिलो दिमाग में उलझन है उलझन रहेगी, क्यों मेरे नबी के दुश्मनों के साथ यही होता रहेगा। पैगंबर अली सलाम उनसे मोहब्बत करने वाले थे और उनको देखकर मुस्कुराने वाले थे, नबी अली सलाम ने उनको जन्नत की बशारतें दी। आज उनके बारे में तरीक की झूठी रिवायात, झूठी किस्से, झूठी कहानियां, झूठी बातें निकाल कर उनकी अजमत को कम नहीं किया जा सकता। हम कुरान पढ़ते हैं, आका का फरमान देखते हैं और इसके मुकाबले में तरीक की सारी झूठी बातों को अपने पाओं की नोक पे रख के ठोकर मारते हैं, ठोकर मार देते हैं, हम नहीं मानते उनको। कौन? अमीर मुआविया रजी अल्लाह अन्हो। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला क्या कहते हैं,
मा रायतु रजुलन अल्लामा मिन मुआविया रजी अल्लाह अनु मुसन्नफ अब्दुल रज्जाक में ये रिवायत है। अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास, कौन अब्दुल्लाह बिन अब्बास? कौन? मेरे नबी अली सलाम के चचा का बेटा अब्दुल्लाह बिन अब्बास। कौन? खानदान अहले बैत का और खानदान नबूवत का बेटा अब्दुल्लाह बिन अब्बास। कौन? मेरे आका ने जब देखा आप कदाए हाजत के लिए गए, बाहर आए, पानी रखा हुआ है वॉशरूम में जाने के लिए, आपने उससे इस्तिंजा किया, आपने उसके बाद दूसरे से पानी से वुजू किया। कहा बेटा तुम्हें ये किसने समझाया था? कहा मेरे दिल में खुद ही ख्याल आया था। कहा इतनी समझदारी है, हाथ उठे अल्लाहुम्मा अल्लिमहुल किताबा वफक्किहु फिद्दीन। अल्लाह ये बास का बेटा अब्दुल्ला बड़ा समझदार है, इसको किताब कुरान का इलम दे दे, दीन की समझ दे दे। सहाबा में जो बड़े बड़े मुफस्सरीन थे उनमें से एक अजीम नाम अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह उनका है, लेकिन उनसे पूछो वो क्या कहते हैं। कहते हैं मा रायतु रजुलन अअलम मिन मुआविया। लोगों सुन लो, मैंने अपनी जिंदगी में मुआविया से बढ़कर दीन को सीखने और समझने वाला बंदा देखा ही नहीं रजी अल्लाह अन्हु। आम आदमी की गवाही नहीं, छोटे मोटे मौलवी और मुफ्ती की गवाही नहीं, छोटे मोटे सकालर और इंजीनियर की गवाही नहीं, ये उसकी गवाही है जो सहाबा में मुफस्सिर कुरान है, ये उसकी गवाही है जो अहले बैत का चश्मो चराग है, ये उसकी गवाही है जिसके मुफस्सिर कुरान होने की गवाही और दुआए मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। उसने कहा है मैंने अपनी जिंदगी में सहाबा को देखा, ताबईन को देखा, मैंने अपनी जिंदगी में अइमा व मुफस्सरीन को देखा, लेकिन मेरी निगाह में मुआविया से बढ़कर बड़ा आलिम नहीं था। उन्हीं ने कहा था मा रायतु रजुलन अखलका लिल मुल्क मिन मुआविया अस्सुन्ना इमाम खल्लाल की, उसके अंदर लिखा है सही सनद से, फरमाते हैं मैंने अपनी जिंदगी में खुलफाए राशिदीन के बाद खिलाफत का हकदार मुआविया से बढ़कर देखा ही कोई रजी अल्लाह तआला। सिर्फ मुआविया नहीं, अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह नहीं, आज सारी इंसानियत कहती आका मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान जाएं, मेरे बेटे आप पे कुर्बान जाएं, मेरी औलादें आप पे कुर्बान जाएं, लेकिन कुर्बान जाऊं साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह अन्हु पर। कौन? आपने नाम लेकर कहा था साद फिल जन्ना, तलहा फिल जन्ना, जुबैर फिल जन्ना, अबू बैदा फिल जन्ना। वो साहब दस सहाबा के नाम लेकर जल्दी कहा। उहद का मैदान आया, दुश्मन पे तीर फेंक रहे हैं, साद रजिया ने तुर्कश से तीर निकाला, फेंका, काफिर मरा जहन्नम में गया, दूसरा फेंका, काफिर मरा जहन्नम में गया, तीसरा फेंका, काफिर मरा जहन्नम में गया। तुर्कश में देखा तो तीर खत्म हुए, नबूवत की निगाह पड़ी तो तीर खत्म हुए। आपने अपने तुर्कश से तीर निकाले, आप उसके पास पहुंचे, इरमे फिदा का अभी व उम्मी या साद, ऐ साद सारी दुनिया मेरे ऊपर कुर्बान, लेकिन साद आज सुन ले मैं मोहम्मद के माँ बाप तेरे ऊपर कुर्बान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तूने मेरे तीर पकड़ ले, दुश्मन को इसके साथ जहन्नम में भेज दे, सारी दुनिया आका पे कुर्बान है। और आका कहते साद मेरे माँ बाप तेरे ऊपर कुर्बान है। साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह उनसे पूछो, उनसे पूछा गया आपका ख्याल क्या है मुआविया रजी के बारे में, उन्होंने कहा लोगों सुनो, काबे के रब की कसम मैंने अपनी जिंदगी में इस दरवाजे वाले से बढ़कर हक के मुताबिक फैसला करते हुए किसी इंसान को नहीं देखा था। सहाबा और ताबेईन की निगाहें फौरन से पहले उस दरवाजे की तरफ पड़ी जिसकी तरफ उंगली का इशारा था। जब दरवाजा देखते हैं तो लिखा हुआ था ये घर अमीरे मुआविया का घर है रजी अल्लाह ताला नो। साथ कहते हैं मैंने अपनी जिंदगी में खुलफाए राशिदीन के बाद इनसे बढ़कर हक के मुताबिक फैसला करने वाला दुनिया में देखा ही नहीं। क्या बात करते हो, किन के बारे में बुरा सोचते हो? एक दो सहाबा नहीं, अम्मी आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा मोमिनों की माँ, अहले ईमान की माँ,
जो मोमिन नहीं उसकी वो माँ नहीं, जिसकी माँ है वो मोमिन है। मोमिनों की माँ वो कहती हैं, जब मैंने फितनों के दौर में मुआविया की फहमो फरासत को देखा, उसकी अमानत और दयानत को देखा, मैंने उसके फैसलों को देखा, मेरी हाथ उठे जुबान हिली, मैंने ये कह दिया था, खुदाया अगर मुमकिन है तो मैं आयशा की बाकी जिंदगी खत्म करके मुआविया के हिस्से में लिख दे। कौन कहता है? अम्मी आयशा रजी अल्लाह अन्हा। क्या वो किसी बागी को देंगे, किसी जालिम को देंगे, किसी चोर को देंगे, किसी गलत बंदे को दे सकते हैं? नहीं, अम्मी आयशा जिसको अपनी जिंदगी दे रही है, अल्लाह की कसम वो उनके ईमान की गवाही दे रही है, उनके ईमान की गवाही। अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक मुहद्दिस, उठाओ कोई हदीस की किताब, अबू दाऊद, तिर्मिजी, नसाई, इब्ने माजा, बुखारी, मुस्लिम, दारकुतनी, हदीस की कोई किताब उठाओ जिसमें संदेह है उसमें अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहिमहुल्लाह का नाम जरूर नजर आएगा। उनसे पूछा गया, हमने अपनी जिंदगी में उमर बिन अब्दुल अजीज रहिमहुल्लाह को बड़ा अजीम खलीफा देखा, अदल किया, इंसाफ किया, सारे मामलात को सहाबा और नबी की तर्ज पे रख दिया, अब आप बताएं उमर बिन अब्दुल अजीज अफजल है या अमीर मुआविया रजी अल्लाह अफजल है? गुस्से में आए, कहने लगे, अरे सुन लो, तुमने उमर बिन अब्दुल अजीज की चार नेकियां देखकर मुझसे ये पूछ रहे हो मुआविया अफजल है या उमर बिन अब्दुल अजीज अफजल है? काबे के रब की कसम, मुआविया रजी अल्लाह अन्हो जब अपने घोड़े की पुश पे बैठ के गजवाए हुनैन, गजवाए ताइफ में, गजवाए ओतास में आका की सवारी के पीछे पीछे चल रहे थे, घोड़े दौड़ रहे थे, उनके दौड़ने की वजह से खाक और गुबार उड़ रही थी, जो उड़ने वाली गुबार मुआविया के घोड़े के नाक में गई थी, अल्लाह की कसम वो खाक भी हजार उमर बिन अब्दुल अजीज से कहीं बेहतर है। एक नहीं, दो नहीं, पचास नहीं, सौ नहीं, हजार उमर बिन अब्दुल अजीज जैसे खलीफा, नेक अल्लाह के वली एक पलड़े में रख दो और मुआविया के घोड़े के नाक की खाक जो पैगंबर के साथ मिलके जिहाद में गई थी वो खाक एक घोड़े में रख दो, ये कभी मुकाबला नहीं कर सकते। जब खाक इतनी आला है, घोड़े का मुकाम क्या होगा? जब घोड़े पर बैठने वाले अमीर मुआविया की अजमत और मुकाम क्या होगा? तुम क्या समझते हो? मुआफा बिन इमरान रजी रहिमहुल्ला सुनन अबू दाऊद की हदीस के रावी है, जब इनसे पूछा गया उमर बिन अब्दुल अजीज अफजल है या अमीर मुआविया अफजल है, फरमाया सुनो अल्लाह की कसम, एक नहीं, दो नहीं, चार नहीं, छह नहीं, 600 उमर बिन अब्दुल अजीज एक पलड़े में बिठा दो, मुआविया तब भी इनसे भारी और अफजल है। बाकी सबको छोड़ो, उमर बिन अब्दुल अजीज रहिमहुल्ला इतने नरम दिल थे, इस्लाम के मुताबिक फैसले तो जरूर करते थे, करवाते थे, हदें लगवाते थे, लेकिन अपने दिल की कैफियत ये थी कि अपने हाथ से कोड़े नहीं मार सकते थे, अपने हाथ से रजम नहीं कर सकते थे, नरम दिल था, फैसले पूरे करते थे लेकिन अपने हाथ से नहीं कर सकते थे। और उन ताबेईन कहते हैं या तबा ताबेईन कहते हैं, हमने जिंदगी में उमर बिन अब्दुल अजीज के हाथ से किसी को मार पड़ते नहीं देखा, लेकिन जिंदगी में एक देखा था, जिंदगी में सिर्फ एक देखा था। अस-सुन्ना लिल खलाल में है, पूछने वाला पूछता है, अरे कभी नहीं मारा, सिर्फ एक को मारा, वो इतना बदनसीब और बदबख्त कौन होगा? फरमाया वो वही था जिसने इनके सामने अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु की तनकीज की थी, उमर बिन अब्दुल अजीज की ईमानी गैरत ने इतना जोश मारा, कहा इसको जमीन पे लिटा दो, इसकी कमर पे 10 कोड़े आज उमर अपने हाथों से मारे। अल्लाह, क्या समझते हो? मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु को दुनिया के बनाए हुए झूठे किस्से कहानियों में समझते हो? नहीं, कुरान में तलाश करो, मेरे पैगंबर की अहादीस में तलाश करो। पैगंबर अलैहिस्सलाम ने इनके लिए दुआएं की, उनको अपना कातिब वही बनाया, नबी अलैहिस्सलाम के बरादर इल्ला हुए, रोजे क्यामत ये इनका ताल्लुक इनको काम देगा,
और मैदाने महशर में पैगंबर अलैहिस्सलाम का साथ मिलेगा। अल्लाह इनके ऊपर फख्र करते हैं और नबी अलैहिस्सलाम इनको देख के मुस्कुराते हैं और जन्नत की जमानत देते हैं। अल्लाह ताला में समझने और अपनी इस्लाह करने और सहाबा के बारे में दिलों को साफ करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। शेख साहब, क्या फ़र्ज नमाज या नफल नमाज में सजदा में तस्बीहात के बाद अरबी में कोई और दुआ करना जायज़ है या नहीं? फ़र्ज में तो नहीं, नफली नमाज में अरबी ज़ुबान में दुआएं की जा सकती हैं। क्या इंसान नमाज की हालत में सजदे में अपने वालिदैन के लिए मग़फ़रत की दुआ कर सकता है या नहीं? कर सकता है, क्योंकि आपने फरमाया अम्मर रुकू फ़ाज़िमु फ़ीहि रब व अम्मा सुजूदु फकामिनुन अज्युस्तजाब लकुम, के रुकू में अल्लाह की तरीफें करो, सजदे में अल्लाह से दुआएं करो, सजदे में अल्लाह ताला दुआएं तुम्हारी ज्यादा कबूल करता है। तो नफली नमाज में अरबी जुबान में कोई भी दुआ की जा सकती है वालदैन के लिए बतौर दुआ। वैसे सजदे में कुरान पढ़ना जायज नहीं, लेकिन बतौर दुआ रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा ये पढ़ सकते हैं, कोई हरज नहीं। दज्जाल बनी आदम से होगा यानी इंसानों में से होगा? जी हाँ, दज्जाल इंसानों में से होगा। कादियानी आपका हमसाया है? और मेरा कोई नहीं है। अच्छा, अगर कोई हो किसी का, इन्होंने लिखा आपका हमसाया, मैं कहा मेरा कोई हमसाया नहीं है। बहरहाल, वो अगर आपको तोहफा यानी कोई पैसे की सूरत में दे तो क्या लेना चाहिए? बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। क्या कोई चीज़ खाने के लिए दे तो खा लें? नहीं खानी चाहिए। अहले किताब यहूदी ईसाई दे दें तो ले लो और खा लो, लेकिन ये कादियानी अहले किताब से भी बदतर काफिर हैं, इस वजह से इनके साथ खाना या इनका खाना हराम है, नहीं खा सकते। जिस तरह हिंदू सिख, इस तरह ये कादियानी भी हैं, इनका खाना भी हराम है। इल्हाम और वही में क्या फ़र्क है, वजाहत फरमाएं। वही सिर्फ अंबिया के साथ खास है और इल्हाम अल्लाह ताला किसी नेक बंदे के दिल में कोई ख्याल बसौकात डाल देते हैं, और अल्लाह ताला नबियों के दिलों में भी बात डालते थे, इसको इल्हाम कहते हैं। यानी वही एक मखसूस चीज़ है जो सिर्फ नबियों के साथ है। इल्हाम जो है वो नबी और गैर नबी दोनों के साथ हो सकता है। फ़ज़ाइल में ज़ईफ़ हदीस पर अमल किया जा सकता है या नहीं? फ़ज़ाइल में ज़ईफ़ हदीस पर अमल नहीं किया जा सकता। जिस तरह आम मसाइल में ज़ईफ़ हदीस ज़ईफ़ है उस पर अमल नहीं, फ़ज़ाइल में भी ऐसा ही है। कुरान और हदीस में बुनियादी फ़र्क क्या है? वैसे तो कोई बुनियादी फ़र्क नहीं, लेकिन समझने के लिए बता देता हूँ। कुरान भी अल्लाह की वही है, हदीस भी अल्लाह ताला की वही है, लेकिन कुरान जो वही है वो मजमून भी और अल्फाज भी अल्लाह की वही हैं, और हदीस में मजमून मफहूम अल्लाह की तरफ से और अल्फाज मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जैसे मिसाल के तौर पर आपने मुझसे कोई हदीस सुनी और उसको अपने लफ्ज़ों में बता दी, बात पूरी बता दी, लेकिन लफ्ज़ का कोई कमी बेशी आपने कर दी लेकिन मफहूम पूरा बता दिया, इसी तरह अल्लाह ताला ने वही करके जो हदीसें बताई यानी वो मफहूम बता दिया, मसला बता दिया, उसको आगे बयान करना, एक्सप्लेन करना, वो नबी अलैहिस्सलाम ने अपने अल्फाज में आगे बताया, इसको हदीस कहते हैं। दोनों अल्लाह की वही है। क्या सही हदीस का इनकार करने वाला दायरा इस्लाम से खारिज हो जाएगा? जी हाँ, अगर उसको यकीन है। पहले आप उसको तहकीक करवा दें, इत्माम हुज्जत कर दें, जब ये साबित हो जाए ये हदीस है फिर भी वो कहे मैं इसको नहीं मानता तो वो दायरा इस्लाम से निकल जाएगा। बरेलवी आलिम हनफी के पीछे नमाज पढ़ी जा सकती है कि नहीं? ये सवाल गलत है। बरेलवी हो, देवबंदी हो, अहले हदीस हो, शिया हो, कोई भी हो, ये मसलक की बात नहीं है और फिरके की बात नहीं है। जिसका अकीदा सही है और अमल सुन्नत के मुताबिक है उसके पीछे नमाज पढ़नी जायज़ है, वो कुछ भी कहलवाए, और जिसका अकीदा सही नहीं और नमाज सुन्नत के मुताबिक नहीं वो कुछ भी कहलवाए, उसके पीछे नमाज जायज़ नहीं। ये आपने फैसला करना। देवबंदी आलम के पीछे अहले हदीस मुक्तदी नमाज पढ़ सकता है कि नहीं? इसका जवाब अभी मैंने दे दिया। अगर अहले हदीस शिरक करदा होवे तो फिर जायज़ है। अहले हदीस होना ये सच्चे होने की अलामत नहीं है,
सिर्फ अहले हदीस हो जाना ये पक्के होने की अलामत नहीं है। अगर अहले हदीस ही गलत तवीद करके दिंदा जावे, अगर अहले हदीस ही जादू टूने करदा जावे, अहले हदीस ही मर्जी दे मसले कढ़दा जावे, अहले हदीस ही दीन को बिगाड़ता जाए, तो फिर क्या सिर्फ अहले हदीस उसको बचा लेगा? नहीं बचाएगा। मसला नामों का नहीं है, मसला नामों का नहीं है। दो बातें आपने देखनी है, अकीदा अमल। अकीदा सही है, नमाज सुन्नत के मुताबिक है, कोई भी है पढ़ लो पीछे। अकीदा सही नहीं, नमाज सुन्नत के मुताबिक नहीं, नहीं पढ़नी उसके पीछे। अकेले पढ़ लो, अकेले तुम्हारी एक तो हो जाएगी ना, सताई के चक्कर में सारी गवाह बैठोगे, क्या फायदा मिलेगा तुम्हें? वो सारी ही जानी है। यह तो तुम्हें पता हो ना, यह सारे पता है कि सही है कि खराब है। मैं ऐसी वजाहत की है कि तुहानू आइंदा सवाल करने की जरूरत ही नहीं पेगी। तुसी दो दा पूछया, शायद तीसरा भी तुहाडे सामने होवे, चौथा जमातुल मुस्लिमीन वाला तुहाडे सामने होवे, पंजवा बरजख दा इनकार करन वाले तुहाडे सामने होण, छेवें जिहड़ा ना मौलवियां दी तनखाह लैण दे मुखालिफ तुहाडे सामने होण। मैं दो दा नहीं दस्या, मैं 20 दा दस्या तुहानू मसला। तुसी ऐ चाहुंदे हो कि मेरी मर्जी दा मसला दसे, इंज नहीं होणा, मैं अपनी मर्जी दा मसला दसना। बस ठीक है, मैं बहस नहीं करना चाहता, जैसे आप समझते हैं समझ लें। 11 मार्च बरोज जुमा बाद नमाज ईशा जामिया मस्जिद उम्मे जामिया मस्जिद अहले हदीस मुंशी हबीबुल्लाह टिब्बे अगे तो कक्के जैया के अंदर दरसे कुरान होगा। डॉक्टर हमाद लखवी साहब बड़े अच्छे आलमी दीन हैं और बड़े प्रोफेसर हैं, उनका दरसे कुरान है 11 मार्च बरोज जुमातुल मुबारक बाद नमाज ईशा मस्जिद अहले हदीस में। तमाम साथी वहाँ पहुँचें और उलमा का खिताब सुने। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह।